और ये है माशाल्लाह से मेरे पर अभी भाई कैमरे की वीडियो। और ये है कुल टोटल मेरे पर अभी 20 बकरों की लाट है। और सारे माशाल्लाह गुलाब के पूरे नुकरे गुलाबी। इसके अंदर आज देखें सिंग वाला बकरा भी कोई नहीं है और सारे नुकरे गुलाबी। और माशाल्लाह लाट बड़ी बेहतरीन है और सारे डबल हड्डी के और बढ़ने वाले बकरे हैं। अभी आपको मैंने पहले कहा 10-15 दिन वेट कर लेंगे तो ये बकरे आपको फिर मजीद महंगे मिलेंगे, क्योंकि जब आप अपने फार्म पे जगह पे रखेंगे ना तो रौनक भी बनाएंगे। तो इंशाल्लाह इस चीज़ को हर जगह पे पसंद करते हैं। ये देखिए माशाल्लाह से ये चीज़ होती है ओरिजिनल की। फेस भी आप नकोड़े चेक करें। और मेन चीज़ है हर बंदे का जो फोकस होता है ना कि रेट सस्ता होना चाहिए। और ये सारे बकरे आपको चला के देते क्योंकि जगह ज़्यादा ना बकरे मेरे पर अभी फिर भाग जाते हैं। जैसे सुनना तरीका होता है ना, मेरे पर अभी कोई बकरा इसके अंदर बीमार होगा, अगर कोई नुक्स वाला होगा, कोई ऐब वाला होगा, कोई बीमार होगा तो वो मेरा होगा। इंशाल्लाह मेरे पर भी आपको साफ चीज़ें दे रहा हूँ। कोई ज़्यादा बड़ी लाट नहीं है, सिर्फ 20 बकरों की लाट मैंने छांटी की है। बकरे भी माशाल्लाह बड़े प्यारे हैं। और कम से कम जो छोटा बकरा है ना उम्र में 4 महीने का है और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे पर अभी 6 माह का बकरा है। अगर आप 2025 तक ये बकरे पालते ना तो ये बकरा ज़्यादा से ज़्यादा 4 दांत होगा या 2 दांत होगा। इसके अंदर मेरे पर अभी 6 दांत बकरा कोई नहीं होगा। आप हमें कॉल करके बोलते हैं कि खलील भी हमें 2 माह वाला बच्चा चाहिए, लेकिन 2 माह वाला बच्चा भी मेरे पर अभी आपको मिल जाएगा। वजह क्या है, मेरे पर अभी वो दूध पीने वाला होता है तो उसमें मेरे पर अभी आप पाल भी नहीं पाएंगे और आपकी मेरे पर अभी मेहनत ज़ाया होगी। और रेट आपको जो बताऊंगा ना लाड़ का ही होगा। अगर अलग अलग से लेंगे तो वो बार बार कह रहा हूँ उनका रेट आपको ज़्यादा मिलेगा। और ये पूरी लाड़ का जो फाइनल रेट है मेरे पर अभी सिर्फ और सिर्फ रेट ना होने के बराबर होगा। 5,20,000 रुपये की आपको पूरी लाड़ देंगे। फी बकरा कितने का दे रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ मेरे पर अभी 26,000 रुपये का। यार गोश्त का भी हिसाब लगाएं, कम से कम इसके अंदर 12 से 13 किलो गोश्त है। लेकिन ये तो गुलाबी बकरे गोश्त वाला माल तो नहीं है, लेकिन ये रखने वाली चीज़ है। और ये वही बंदा इस चीज़ को ख़रीदारी करेगा जिस चीज़ को मेरे पर भी इस चीज़ की समझ होगी। लेकिन मेरे पर भी आप 20-22,000 रुपये का बकरा भी आपको मिलेगा। लेकिन मेरे पर भी जब अच्छी क्वालिटी का माल रखेंगे तो फार्म की रौनक भी बनाएंगे। और मैंने पहले कहा है आपकी मेरे पर अभी मेहनत बैन होगी। ये बकरा लेने जाते हैं मंडी में आपको प्योर चीज़ ये होती है, ये देखें। क्योंकि बकरे ज़्यादा है, मैं आपको अल्लाह करके नहीं दिखाता क्योंकि इस बकरे को भी आप चेक करें, ये भी सिर्फ नहलाए धुलाए बिल्कुल भी नहीं है। जैसे मंडियों पर लोग नहलाते हैं दिखाते हैं, हम वो नहीं करते ये। लेकिन ये चीज़ आप चेक कर लें, ये चीज़ होती है मेरे पर अभी ओरिजिनल की। 5,20,000 रुपये लगाएं। अगर आपको सालाना इंशाल्लाह ना भी बचा तो मैंने पहले कहा है ना आपको 40 लाख रुपए की बचत होगी। वो आप कहेंगे कि खलील भाई कैसे होगी। मेरे पर अभी जो मैंने आपको पहले स्क्रीन के ऊपर बकरे दिखाए थे, वजन भी आपने बकरों का चेक किया था। जब आप इनको साल पालते ना तो आप ये अंदाज़ा लगा लें, अभी जो ईद पे बकरे बिक रहे हैं ना 24 पे, कम से कम इस तरह का गुलाबी बकरा 1.5 लाख का 2-2 लाख का बिक रहा है। तो 25 की तैयारी तक मेरे पर अभी इनके रेट भी ज़्यादा हो जाएंगे। और लेकिन चीज़ें भी आपको बड़ी प्यारी दिखा रहा हूँ। और ये वो बकरे और बकरियाँ पालना वो एक पैगम्बरी पेशा है जिसमें आपको एक बरकत भी होती है और आपकी रिस्क की भी तंगी दूर है। और हर वीडियो में कहता हूँ, ठीक है मेरे पर अभी ये देखें ज़बरदस्त और VIP लाट है। छोटी सी मैंने कहा लाट ही बनाते हैं। अन्य भाई चला के भी आपको दोबारा दिखाता हूँ। 4 से 6 माह के सारे बच्चे हैं। और अगर आप बाद में लेट रब्ता करेंगे बकरे सेल हो जाएंगे, फिर आपने नाराज़ भी नहीं होना और शिकायत भी नहीं होना। क्योंकि इस तरह की लाट और ऐसा रेट मेरे पर अभी आपको बार बार देखने को मिलेगा। जिस भाई ने पहले बयान टोकन लग, ठीक है मेरे पर अभी मैं वीडियो का भी एंड करने वाला हूँ। आपने हमारी मेहनत भी देखनी है। और रेट सिर्फ 26,000 रुपया कोई भी गोट फार्म वाला देगा। आप मेरे पास आके बकरे चेक कर लें और सारे के सारे मैंने आपको बकरे फ्री देने हैं। ये सिर्फ एक दिन की मेरी ऑफर है। अगर आप बाद में रब्ता करेंगे बकरे सेल हो जाएंगे, फिर आपको बकरा 30 का मिलेगा, 32 का मिलेगा। वो फिर आपने हमें शिकायत नहीं करनी। और जिस भाई का पहले बयान टोकन आ जाएगा तो इस लाड़ के मेरे पर भी मालिक बन जाएंगे। क्योंकि अच्छी चीज़ का मेरे पर भी हर बंदा ख़रीदार होता है। और पहले का अगर और बच्चों वाली बकरी लेनी वो भी अभी सस्ती हैं, क्योंकि हर बंदा अभी कुर्बानी 2024 में मसरूफ़ है। जब वो काम ख़त्म होगा ना इनके रेट मेरे पर भी ऑटोमेटिक बढ़ते जाएंगे। ये इस बकरे का भी आप फेस चेक करें, ठीक है। और मेरे पर अभी एक दफ़ा दोबारा भी आपको चला के दिखाता हूँ और मैं वीडियो कैन करने वाला हूँ। मेरे पर अभी बस आपने हमारी मेहनत देखनी है।
वीडियो को व्हाट्सएप फेसबुक पे आपने शेयर लाजमी करनी है मेरे पर भी। आपके शेयर से क्या होगा, किसी दोस्त का शौक़ पड़ता है। अगर अलग अलग लेंगे तो कोई इसमें 30,000 रुपये वाला बकरा भी ऐड है, कोई 32,000 रुपये वाला भी ऐड है, कोई 35 वाला भी है। अगर लाट लेना चाहते हैं तो लाट में आप फ़ायदे में रहेंगे। अगर आप इनको ब्रीडर बनाना चाहते हैं मेरे पर भी ब्रीडर भी बना सकते हैं, अगर आपने घर में बकरियां रखी हुई हैं। क्योंकि अंधेरा भी होने वाला है, वीडियो मैं बना बना के थक गया हूँ, मेरा थोड़ा सा गला भी बैठ गया होगा आपके सामने। बस ये वीडियो को व्हाट्सएप फेसबुक पर शेयर करेंगे, आपके शेयर से क्या होगा, किसी दोस्त का जम। ठीक है मेरे पर भी।